साउंड ऑफ ई की हमारी सेकेंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में हमने साउंड ऑफ ए पढ़े थे, तो वो वीडियो आपने अगर अच्छे से देख ली है, एबीसीडी लिखना सीख लिया, उसके बाद साउंड ऑफ ई सीखते हैं हम। अब जैसे ये शब्द क्या है, आर ई डी, क्या बना, रेड, आर ई डी, रेड। देखिए इंग्लिश यहीं शुरू है और यहीं खत्म है, 1 मिनट के अंदर। कैसे, ये आपको पढ़ना नहीं आता, ठीक है। ये क्या है, आर ई डी, आर ई डी, अलग अलग तो पढ़ लिया, उसके लिए एबीसीडी आनी चाहिए। अब तीनों को जोड़कर क्या बन गया, आर ई डी, रेड। अब रेड कैसे पता चला आपको, तो मैंने बता दिया आपको कि ये रेड है, तो कहानी खत्म, आ जाना चाहिए आपको। अब इसको याद रखना आपके ऊपर है, आपका माइंड कितनी देर इसको कर रहा है, कितना आप अभ्यास कर रहे हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। कितनी बार आप इसको लिखते हैं, कितने दिनों तक याद रख पाते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है। इसी तरह से अगर मैं कहूं तो लाखों वर्ड्स है इंग्लिश में। अगर आप इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो उन लाखों वर्ड्स को सीखना पड़ेगा, उनकी मीनिंग सीखनी पड़ेगी, है ना। तो शुरुआत में अगर आप घबरा रहे हैं तो आगे क्या होगा, ठीक है। तो घबराइए मत, सीखिए, बहुत आसान है। आर ई डी, रेड, तो इसको कैसे लिखेंगे, आर ई डी, रेड। अभी ये क्या बना, बी ई डी, बैड। आपने सुना भी होगा इन शब्दों को, बी ई डी, बैड। पी ई डी, पैड, पी ई डी, पैड। डब्ल्यू ई डी, डब्ल्यू ई डी, वेड। ठीक है, जल्दी जल्दी नहीं भाग रहा हूं, फिर से रिपीट करा रहा हूं। आर ई डी, रेड, बी ई डी, बैड, पी ई डी, पैड, डब्ल्यू ई डी, वेड, रेड, बैड, पैड, वेड। ठीक है, अब इसकी तरफ बढ़ते हैं। वी ई टी, वेट, वी ई टी, वेट। एन ई टी, नेट, इंटरनेट सुनते होंगे ना, तो ये नेट है, एन ई टी, नेट। एस ई टी, सेट। ये पढ़ने के लिए वीडियो है, ताकि आपको पढ़ना आए शब्दों को, थोड़े थोड़े शब्दों को, 2 वर्ण वाले, 3 वर्ण वाले, ठीक है, 2 लेटर्स के, 3 लेटर्स के वर्ड पढ़ना आए, ये लक्ष्य है इन वीडियोस का। एस ई टी, सेट, एस ई टी, सेट। डब्ल्यू ई टी, डब्ल्यू ई टी, वेट, क्या बना, वेट। अब टी इस तरह से भी होता है, टी इस तरह से भी लिखते हैं, टी इस तरह से भी लिखते हैं, जैसे मर्जी लिख लीजिए, ठीक है। धीरे धीरे जब चीजें समझ में आएंगी तो आप अच्छे से करेंगे। उससे पहले अल्फाबेट को अच्छे से सीख लीजिए, ठीक है। बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब पर मिल जाएगी, अलग अलग तरह के आपको एबीसीडी पढ़ना लिखना सिखा देंगे, वो काम आप कीजिए, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक वीडियो है पहले की, वो भी मैं डालने की कोशिश करूंगा। अब ये क्या बना, एच ई एन, हैन, एच ई एन, हैन। रिपीट करूंगा अभी सारे शब्द, दिक्कत नहीं लीजिए, बार बार पढ़ाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। एच ई जी, एच ई एन, हैन। पी ई एन, पेन, एम ई एन, मैन। एच ई एन, हैन, पी ई एन, पेन, एम ई एन, मैन। डी ई एन, डेन, हैन, पेन, मैन, डेन। बी वाई ई, बाय, बी वाई ई, बाय, बी वाई ई, बाय। साउंड पर मत जाइए कि कैसा है, ये बाय होता है। बाय का मतलब क्या होता है, बाय बाय करते हैं ना, वो वाला बाय। डी वाई ई, डाई। आई, आई का मतलब क्या होता है, मतलब की तरफ अभी नहीं जाएंगे, ठीक है, बस सुनते जाइए। बाय, बाय, डाई, आई। अब ये क्या बना, मीन, एम ई, मीन। ही, ये बना मी, ये बना ही, ये बना एस एच ई, शी, और ये बना दा। दा भी बोलते हैं इसे और दी भी बोलते हैं। अब डे 2 की क्लास में आज हमने कितने वर्ड सीखे, 4, 8, 12 और 12 मान लीजिए 15-16 वर्ड है। 15-16 वर्ड हमने यहां सीखे। पिछली वीडियो में भी हमने 15-16 वर्ड सीखे थे। हम 30 के लगभग वर्ड तो सीख गए ना आज। अब इन चीजों को अच्छे से अभ्यास करना है। अभ्यास कैसे करना है ये मैंने साउंड ऑफ ए वाले वीडियो में बताया था। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो अच्छे से अभ्यास कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।